ناظرین نے پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ہمارے ساتھ موجود ہیں عتیق صدیقی صاحب. عتیق صاحب, آپ کو یاد ہوگا کہ الیکشن کے انتخابی مہم میں صدر ٹرمپ نے روسی صدر کے پیوٹن کے بارے میں انتہائی نرم اور دوستانہ رویہ رکھتے تھے اور چاہتے تھے کہ دونوں ملکوں کے تعلقات پہلے کے مقابلے میں بہتر ہوں, لیکن اب ایسا لگ نہیں رہا ہے. دوسری جانب ہمارے جو وزیر خارجہ ہیں ریکس ٹیلرسن, جو کہ ایکسون موبائل کے سی ای او تھے, انہوں نے بھی اب روسی خارجہ پالیسی پر ایک طرح سے تنقیدیں شروع کر دی ہیں. میں چاہوں گا کہ کچھ اس کی وضاحت ہو جائے, اور آخر میں یہ بھی پوچھوں گا اسی سوال کے ضمن میں کہ کیا آپ کو نہیں لگ رہا ہے کہ یہ دونوں ملک پھر ایک بار اس کولڈ وار کے ایرا میں داخل ہو رہے ہیں؟ یہ آپ کا یہ سوال امریکہ کی فارن پالیسی کے حوالے سے نہایت اہم سوال ہے. انتخابی مہم کے دوران ڈونلڈ ٹرمپ نے جو تاثر دیا تھا اور ان کا جو فارن پالیسی فلسفی یا سوچ جو تھی وہ یہ تھی کہ وہ روس کے ساتھ مل کے مڈل ایسٹ میں آئسس کا مقابلہ کریں گے, اور ان کی سوچ یہ تھی جس کا انہوں نے اظہار بھی کیا تھا انتخابی مہم کے دوران کہ امریکہ آلریڈی افغانستان اور عراق میں جو ہے وہ جنگوں میں پھنسا ہوا ہے, اور اس کے بعد وہ شام میں ایک نئی جنگ شروع نہیں کر سکتا. تو صدر اس وقت کینڈیڈیٹ ٹرمپ کی فلسفی یہ تھی کہ روس نے جو ہے اس کا شام پہ کافی اثر رسوخ ہے, اور اس نے اپنے فوجی اڈے بھی شام میں بنا لیے ہیں, تو روس کے کندھے پہ رکھ کے بندوق چلائی جائے اور روس کو استعمال کر کے آئسس کو شکست دی جائے. اور اس کے ساتھ صدر ٹرمپ نے یہ بھی کہا تھا کہ ناٹو بھی آبسلیٹ ہو چکی ہے اور اس پہ بھی ہمارے اخراجات زیادہ آ رہے ہیں. تو یہ ایک ٹوٹلی ایک ڈفرنٹ فارن پالیسی پیراڈائم تھا جس کا تاثر ڈونلڈ ٹرمپ نے بحیثیت امیدوار دیا تھا. لیکن ریپبلکن پارٹی کو اور امریکہ کی جو فارن پالیسی اسٹیبلشمنٹ ہے اسے اس وقت بھی ڈونلڈ ٹرمپ پہ اعتراض تھا, اور اب اس صدر بن جانے کے بعد بھی اعتراض ہوا. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ صدر ٹرمپ نے 180 ڈگریز کی جو ہے وہ چینج کر لی ہے. آپ نے بجا فرمایا صدر پیوٹن دوست تھا, اب روس کے خلاف بیانات آ رہے ہیں. ریکس ٹیلرسن جو سی ای او تھے ایگزان موبل کے, ان کا روس میں آنا جانا لگا رہتا تھا کیونکہ روس بھی ایک بہت بڑا آئل پروڈیوسنگ کمپنی ہے اور ایگزان موبل کے وہاں اربوں ڈالر کے جو ہیں وہ کانٹریکٹس ہیں, تو کانفلکٹ آف انٹرسٹ بھی یہاں پہ آتا ہے. لیکن انتخابات سے پہلے ٹیلرسن اور ڈونلڈ ٹرمپ ایک طرف تھے اور ریپبلکن پارٹی اور واشنگٹن کی فارن پالیسی اسٹیبلشمنٹ دوسری طرف تھی, لیکن اب بالآخر ریپبلکن پارٹی جو کہ ہمیشہ سے روس کی مخالف رہی ہے, سی آئی اے جو ہمیشہ سے روس کی مخالف رہی ہے, واشنگٹن کی فارن پالیسی اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ سے روس کی مخالف رہی ہے, دے ہیو فائنلی پریویلڈ, اور انہوں نے صدر ٹرمپ کو اور ریکس ٹیلرسن کو اپنے ساتھ ملا لیا ہے. آپ جو تبدیلی دیکھ رہے ہیں اس کی صرف وجہ یہ ہے کہ جو ہمیشہ سے اینٹی رشین پالیسی جو کہ ہلری کلنٹن جس کو پروجیکٹ کرتی رہیں, ریپبلکن پارٹی اور ڈونلڈ ٹرمپ کا وائٹ ہاؤس جو ہے اس نے پھر ایک مرتبہ روس کے خلاف محاذ سنبھال لیا ہے. اب یہ سر جنگ کا ارا جو آپ نے کہا, یہ آہستہ آہستہ دونوں ممالک اس طرف بڑھ رہے ہیں, لیکن اس کا بہت سا دار و مدار اس بات پہ ہے کہ شام کے مسئلے کو کیسے حل کیا جاتا ہے. عتیق صاحب, صدر ٹرمپ نے اپنے انتخابی مہم میں چائنا پریزیڈنٹ سے وہ خوش نہیں تھے, اور اب وہ اس کے اچھے دوستوں میں شمار ہونے لگے ہیں. شاید وہ نارتھ کوریا میں ان کی مدد کر رہے ہیں, اور پیوٹن جو ہے اب وہ اچھے دوست نہیں رہے. اسی طرح نیٹو فورسز کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا تھا کہ یہ ایک عضو معطل ہے, ایک فرسودہ قرار دیا انہیں, لیکن اب وہ ان کے ساتھ کام کرنے کو بھی خواہاں ہیں. یہ اتنا بڑا یو ٹرن, وہ امریکی عوام کو اپنے اس رویے کے بارے میں کیسے مطمئن کریں گے؟ طاہر خان صاحب, آپ کو یاد ہوگا کہ انتخابی مہم کے دوران, یہ زیادہ دور کی بات نہیں ہے, 3 مہینے پہلے کی بات ہے, کہ کینڈیڈیٹ امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ جو تھے وہ چائنا کو کرنسی مینیپولیٹر کہہ رہے تھے, اور ان کی ایک بہت بڑی شکایت یہ تھی کہ چائنا اپنی کرنسی میں جو ہے کمی کر کے
और बहुत मुनाफा कमा रहा है और अमेरिका को जो है उसके साथ जो ट्रेड डेफिसिट है वो बहुत ज़्यादा है, और डोनाल्ड ट्रंप एक तरफ मेक्सिको के साथ जो दीवार बनाने की बात कर रहे थे और मेक्सिको के ख़िलाफ़ सख्त पॉलिसी इख्तियार करने की बात कर रहे थे, उसी तरह चाइना के बारे में भी उनकी नफ़रत की इंतहा ये थी कि ताइवान के मसले पे चाइना ने कह रखा है कि दुनिया का जो मुल्क भी ताइवान के साथ ताल्लुकात रखेगा उस हुकूमत के साथ गुफ्तगू करेगा, चाइना की उसके साथ कोई लेन देन नहीं होगी। लेकिन उम्मीदवार ट्रंप ने सदारत 8 नवंबर को जीतने के बाद ताइवान की सदर के साथ टेलीफोन पे बात भी की और ये भी कहा कि हम आपके साथ अरबों डॉलर की तिजारत करते हैं, ताइवान अमेरिका से अरबों डॉलर का असलाह ख़रीदता है तो हम बातचीत क्यों नहीं कर सकते। तो इसके ऊपर फिर चीन ने जवाब दिया था कि अगर आप उनके साथ बातचीत करेंगे तो इससे हमारे तल्लुकात पे बहुत बुरा असर पड़ेगा। लेकिन ये वो पॉलिसी है जो डोनाल्ड ट्रंप इम्प्लीमेंट करना चाह रहे थे, जब वो इक्तदार में आए तो फिर ये कहानी बिल्कुल बदल गई। फिर इन्हें जो है वो बताया गया कि चाइना जो है वो इस वक्त अमेरिका के बाद दुनिया की सबसे बड़ी तिजारती ताकत है और इसके साथ माजाराई करके अमेरिका को नुकसान ही नुकसान होगा और फ़ायदा कुछ भी नहीं होगा। और सदर ट्रंप को ये कन्विंस किया गया कि चाइना जो है वो करेंसी मैनिपुलेटर नहीं है और उन्हें साबित किया गया कि ये गलत बातें थी। तो फिर सदर ट्रंप ने ख़ुद कह दिया कि हाँ, चाइना करेंसी मैनिपुलेटर नहीं है। फिर जब अप्रैल के महीने में जब चीन के सदर जी जिनपिंग अमेरिका आए तो वो 2 दिन तक फ्लोरिडा में जो डोनाल्ड ट्रंप का गोल्फ कोर्स है मैरालैगो वहाँ पे उनके मेहमान रहे। उस मुलाकात में दोनों रहनुमा जो है वो बहुत करीब आ गए और सारा मामला जो है वो पलट गया। अब हर बात पे वही बात है कि उनकी हर बात पे हम नामे खुदा कहते हैं। अब सदर जी जिनपिंग की हर बात को जो है वो डोनाल्ड ट्रंप इंडोर्स कर रहे हैं और कह रहे हैं कि सदर चिन जीपिंग अपना असर रसूख इस्तेमाल करके नॉर्थ कोरिया को भी खामोश कराएंगे और दूसरे आलमी मसाइल में भी वो अमेरिका के साथ दोस्ताना रवैये का इजहार करेंगे। नेटो फोर्सेस के बारे में आपने बजा फरमाया, डोनाल्ड ट्रंप उम्मीदवार ने कहा था कि ये दफाई अखराजात जो हैं ये सब के सब अमेरिका अदा कर रहा है, हम इसमें इंटरेस्टेड नहीं हैं और अब हर एक को अपना अपना ख़र्चा ख़ुद देना होगा और हम मज़ीद ये बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकते। लेकिन ये वही ये बात जो है ये अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी इस्टेब्लिशमेंट के मौक़ के ख़िलाफ़ थी। और क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने इलेक्शन जीतना था इंतखाबी नारों में और हुकूमत करने में बहुत फ़र्क होता है, उनका ये नाटो के ख़िलाफ़ इंतखाबी नारा उनके वोटरों को बहुत पसंद था, अमरीकी आवाम की अक्सरियत को भी पसंद था कि उनका मुल्क आखिर इतने इतने यूरोप के दिफा के ऊपर इतने पैसे क्यों खर्च कर रहा है। डोनाल्ड ट्रंप की फ़िलासफी ये थी कि इन्हें रूस से ख़तरा है, रूस को मैं साथ में ला रहा हूँ तो नाटो की क्या ज़रूरत रह जाती है, इस पर इतना ख़र्चा करने की क्या ज़रूरत है। लेकिन जब वो रस्सी फलांग के और लकीर अबूर करके कैंडिडेट ट्रंप से प्रेसिडेंट ट्रंप बन गए तो फिर उन पे हकायक का इनकशाफ हुआ और उन्हें कहा गया कि रूस पहले भी दुश्मन था, अब भी दुश्मन है, नाटो ही हमारी जो है वो बका की जामन है, अगर हम इस पे अखराजात करते हैं तो हमें यूरोपीय ममालिक से तजारत में भी बहुत फ़ायदा होता है और हमें इस बात को ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के पेश नहीं करना चाहिए। और सदर ट्रंप आखिर इस पर भी कायल हो गए। मैं चाहूँगा ज़रा एक मुख्तसर सा तबसरा फ्रांस की तरफ चलते हैं कि वहाँ इलेक्शन हो रहे हैं और एक सेंट्रल राइट विंग का एक कैंडिडेट जो है वो बहुत तेज़ी के साथ मकबूलियत हासिल कर रहा है, जो कि 7 मई को गालिबन इसका फैसला होगा। कुछ इस पर आपकी राय? आपने देखा कि गुज़िश्ता साल बरतानिया में ब्रेक्ज़िट का फैसला हुआ और वहाँ लोगों ने छोटे मार्जिन के साथ लेकिन ये फैसला दिया कि वो यूरोपीय यूनियन में नहीं रहना चाहते और उसे ये कहा गया और ये दुरुस्त भी है कि इंतहा पसंद जो हैं बरतानिया के वो यूरोपीय यूनियन से अलग होना चाह रहे हैं। और बरतानिया इससे पहले भी बाकी के यूरोप के साथ कभी आता रहा है कभी जाता रहा है, उसकी हमेशा नीमे दरूं नीमे बरूं वाली पॉलिसियाँ रही हैं बरतानिया की यूरोपीय यूनियन के साथ, लेकिन इस मरतबा उसने एक क्लियर कट फैसला किया। तो ये एक इंतहा पसंद तारीख थी जो बरतानिया में जो ज़ोर पकड़ रही थी।
और इधर जब उसके बाद जब अमेरिका में इंतखाबात हुए तो किसी को यकीन नहीं था कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो एक नेशनलिस्ट, एक एथनो नेशनलिस्ट के तौर पे जो है वो इलेक्शन लड़ेगा। और अमेरिकी आवाम, अगरचे के हिलरी क्लिंटन ने 2 मिलियन वोट ज़्यादा लिए, लेकिन इलेक्ट्रल कॉलेज की वजह से डोनाल्ड ट्रंप बहरहाल सदर मुंतखब हो गए। और यहाँ पे भी अमेरिकन वाइट नेशनलिज्म जो है उसकी तवानाई और उसका गुस्सा जो है वो सामने आया। अब यही कुछ जो है वो फ्रांस में हो रहा है, और मरीन लापेन जो खातून हैं और उनका नेशनल फ्रंट जो है वो बहुत तेज़ी से उसने पिछले 2 सालों में तरक्की की है, और उम्मीद की जा रही थी कि वो फ्रांस में गुज़िश्ता इतवार को जो इलेक्शन हुए हैं उसमें कहा जा रहा था कि वो 50% से ज़्यादा वोट लेके वो सदर मुंतखब हो जाएंगी, लेकिन ऐसा ना हो सका। और सेंटर राइट के लीडर जो हैं इमैनुअल मैक्रॉन, वो नौजवान भी हैं, उन्होंने जो है वो पहली पोजीशन हासिल की है, और मेरीन लापेन गैर मुतवक्का तौर पे दूसरी पोजीशन पे आई हैं। अब शो डाउन जो है, फाइनल रन ऑफ इलेक्शन जो है वो इन दोनों के दरमियान 7 मई को होंगे। इन दोनों में से किसी एक को जो है वो ज़्यादा 51-50% से ज़्यादा वोट मिलेंगे तो वो सदर, फ्रांस का सदर बनेगा। अब तक जो है 2 राय सामने आ रही हैं, एक ये कि क्योंकि मेरीन लापेन के खिलाफ बाकी सब इंतखाबी जमातें जो हैं वो मेरीन लापेन के ख़िलाफ़ हैं, और वो अपने वोटरों से कह रही हैं कि इमैनुअल मैक्रॉन को वोट दें, इसलिए इमैनुअल मैक्रॉन के इलेक्शन जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं। लेकिन जो है डोनाल्ड ट्रंप और हिलरी क्लिंटन के इलेक्शन के बारे में भी यही कहा जा रहा था कि हिलरी जीत जाएगी, लिहाजा कोई भी इस वक्त जो है वो बैट लगाने को तैयार नहीं है, और हतमी तौर पे कुछ नहीं कहा जा सकता कि ये इंतखाब कौन जीतेगा। इससे पहले कि हम शुमाली कोरिया, शाम और इराक और अफगानिस्तान की तरफ आए, एक ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है। नाजरीन, एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिए है।